बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू कुकिंग विद शामिर यूट्यूब चैनल। तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भिंडी, मसाला भिंडी। जिसको बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, मैंने यहाँ पे हाफ़ के जी भिंडी ली है, 3 से 4 अदद हरी मिर्च हैं, 1 टीस्पून ज़ीरा, 1 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च, 1 टीस्पून नमक, हाफ़ टीस्पून हल्दी। और यहाँ पे मैंने 3 से 4 अदद टमाटर लिए थे जिनको मैंने काट लिया इस तरह से। और यहाँ पे अभी कैरियाँ आई हुई हैं तो मैं इसको खट्टा करने के लिए कैरियों का इस्तेमाल। और मैंने यहाँ पे प्याज ली थी 3 से 4 अदद जिनको मैंने इस तरह से काट लिया मोटा मोटा। चलें रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे एक पतीला लिया, इसके अंदर हाफ़ कप हम लोग ऑयल डालेंगे। इसके अंदर हमें भिंडी को फ्राई करना है। भिंडी फ्राई हो चुकी है, मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। अब वो जो तेल बचा था उसके अंदर हम लोग प्याज को फ्राई करेंगे। इसको हम लोगों ने ब्राउन नहीं करना है। कर लिया, ये सॉटे हो चुकी है। अब इसके अंदर हम लोग ज़ीरा डालेंगे 1 टीस्पून। अब इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। मैंने इसको मिक्स कर लिया था लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के। अब इसके अंदर सारे मसाले डालेंगे। मसाले डाल के मैंने इसको 1 मिनट के लिए फ्राई कर लिया। अब इसके अंदर हम लोग टमाटर डालेंगे जो काट के रखे हुए थे और साथ में कैरियाँ। मसाले में मैंने भिंडी और हरी मिर्ची को डाल दिया है। इसको हम लोग मिक्स करके अब दम पे रख देंगे। हमारी भिंडी जो है वो बन चुकी है, मैंने इसको डिश आउट कर लिया है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, इसे शेयर करें और मेरे चैनल कुकिंग विद शामिर को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।